नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ट्रस्ट न्यूज़ पर। दोस्तों, दुनिया का हर इंसान अपने बच्चों से बेइंतहा प्यार करता है। ये बात जानवरों पर भी लागू होती है। बावजूद इसके कुछ जानवर अपने नवजात बच्चे को मार डालते हैं। ये बात आपको हैरान कर सकती है, लेकिन बिल्कुल सही है कि कुछ जानवर बचपन में ही अपने बच्चों की हत्या कर देते हैं। आखिर ये जानवर ऐसा क्यों करते हैं? चलिए इसके पीछे की वजह हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि ऐसी ही मज़ेदार और रोमांचित खबरों से अपडेट रह सकें। चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जीव वैज्ञानिक मानते हैं कि स्तनधारी जानवरों में शिशु हत्या सामान्य बात है। एक सर्वे में ये बात सामने आई है। 289 स्तनधारी प्रजातियों पर किए गए एक नए सर्वे में करीब 1/3 प्रजातियों में शिशु हत्या के सबूत मिले हैं। कई बार जानवर अपने सामाजिक समूहों के युवा सदस्यों को मार देते हैं। यही नहीं, कई बार समूह की मादाएं दूसरी मादा के छोटे बच्चों को भी मौत के घाट उतार देती हैं। एक मानव विज्ञानी हार्डी ने अपने करियर की शुरुआत में लंगूरों में शिशु हत्या पर रिपोर्ट बनाई। लंगूर बंदरों की एक प्रजाति जो पूरी दुनिया में फैली है। हार्डी की पहली रिपोर्ट में लगभग 40 साल बाद अब भी जानवरों में शिशु हत्या पर चर्चा नहीं होती। 1970 के दशक में हार्डी की रिसर्च सामने आई थी, जिसके बाद बहुत विवाद हुआ था। वह कहती हैं कि पशुओं में शिशु हत्या के विषय पर लौटने में वह अब भी कई बार डर जाती हैं। वह दक्षिण अमेरिका में पेड़ों पर रहने वाले अफ्रीकी बंदरों का इस मामले में उदाहरण देती हैं। हार्डी बताती हैं कि जब मादा मर्मों से गर्भवती होती है और बच्चे को जन्म देने के लिए तैयार होती है, तभी वह शिशु हत्या के लिए सबसे ज्यादा प्रेरित रहती है। उन्होंने 2007 के एक अध्ययन में 1 महीने के मर्मोसेट की हत्या की बात कही थी। इस समूह की मादा प्रमुख के बच्चे को दूसरी मादा मर्मोसेट ने मार दिया था। उस मादा ने बच्चे को तब मारा जब वह गर्भवती थी। बाद में उसने 2 जुड़वा बच्चों को जन्म दिया और समूह की नेता बन गई। शोध में ये बात भी पता चली है, हत्यारी मां ने ये कदम उसके अपने बच्चों के सुनहरे भविष्य को सुरक्षित करने के लिए उठाया हो सकता है। इसके अलावा कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के डाइटर लुकास के साथ हुई हचड़ ने हाल ही में स्तनधारी जानवरों में मादा शिशु हत्या पर एक रिपोर्ट तैयार की, जिसमें स्तनधारी समुदायों में हत्यारी माताओं की व्यापकता को समझने में मदद मिलती है। 289 प्रजातियों में से 30% प्रजातियों में शिशु हत्या के मामले पाए गए हैं। दोस्तों, इस बारे में आपका क्या कहना है? कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करें।